मैं डॉक्टर आरपी सिंह, होम्योपैथी चिकित्सक, आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। यदि आपको किसी भी रोग से संबंधित कोई समस्या हो तो दिए गए नंबर पर निःशुल्क परामर्श हेतु कॉल अथवा व्हाट्सएप करें। आज मैं आपको श्वास खांसी रोगों के लक्षण अनुरूप दवा बताने जा रहा हूं। आप अंत तक पूरी वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनें। रोग के लक्षण: हृदपिंड की धड़कन बाहर से दिखाई देना, सीढ़ी चढ़ने पर सांस का फूलना तथा कलेजा धड़कने लगता है। छाती के भीतर दर्द और दर्द का ढंग छुरी मारने की तरह होता है। चक्कर और दम घुटने के साथ दिल का धड़कन, दिल में चिलकन की तरह से दर्द, हृदय बढ़ने के साथ सोच जरा सा हंसने हंसने या परिश्रम से तीव्र धड़कन, लगभग 2 बजे रात को दिल धड़कने के साथ निद्रा टूट जाए, गला और कंठ नाली बलगम से भर जाए, खांसी से चेहरा लाल हो जाए। उपचार: इवेरिस क्यू 10 बूंद सुबह 10 बूंद शाम। लक्षण: रात्रि के 8 बजे से 12 बजे तक खांसी और दम्मा के हमले, वाच के भीतर शाय शाय शब्द, नाक के छेद, माथा और वाच मानो किसी ने बांध दिया हो और भरा मालूम पड़े, आंखें लाल हो जाए, करकराहट हो तथा बहुत अधिक आंसू गिरते हों। तो उपचार: एम्ब्रोसिया क्यू 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम। रोग के लक्षण: श्वास में रुकावट की संवेदना के साथ खांसी, गले और स्वर यंत्र में खड़कन। उपचार: एरिजियम एक्वेटिकम क्यू 6 बूंद सुबह 6 बूंद शाम। रोग के लक्षण: सूखी खांसी, श्वास कष्ट, आए भरना, वक्षोदक की बीमारी, हृदपिंड का धड़कना, नाड़ी तीव्रगामी कमजोर, रुक रुक कर असमान और कोमल। उपचार: एपोसाइनम कैनाइविनम क्यू 6 बूंद सुबह 6 बूंद शाम। रोग के लक्षण: दाहिनी फुसफुस में कड़ापन मालूम होता है और इसके साथ ही श्वास कष्ट का भी अनुभव होता है। हृदपिंड का कार्य बहुत तेज और उसके साथ ही पेट का फूल उठना। उपचार: एविस कैनाइविस 30 4 4 बूंद सुबह दोपहर शाम। धन्यवाद।